بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز والدین اور عزیز طلبہ و طالبات السلام علیکم جماعت چہارم ہمارا سبجیکٹ ہے اردو آپ کو معلوم ہے کہ آپ کا نصاب تبدیل ہو چکا ہے طلبہ و طالبات اس سے پہلے آپ کو اردو کی پرانی کتاب میں سے کچھ ویڈیو لیکچرز بھیجے گئے تھے طلبہ و طالبات یکساں قومی نصاب کے تحت آپ کا نصاب تبدیل کر دیا گیا ہے اب آپ نئی کتاب میں سے پڑھیں گے ये देखिए ये है आपकी उर्दू की नई किताब उर्दू जमात चहारुम 2021 से 22 यक्षा कौमी निसाब 2020 के मुताबिक पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर तुलबा व तालिबात करिकुलम का मतलब है कि इस किताब में वो कुल हिस्सा शामिल है जो आपने इस पूरी किताब में पढ़ना है यानी कुल कितने असबाक दिए गए हैं उनकी तफसील क्या है इस बारे आप इसमें पढ़ेंगे तुलबा व तालिबात अपनी किताब का पिछला हिस्सा देखिए यहाँ पर चांद और सितारा बना हुआ है और इसके साथ मीनारे पाकिस्तान की तस्वीर बनाई गई है नीचे देखिए कौमी तराना लिखा गया है ये कौमी तराना अक्सर आप अपनी स्कूल असेंबली में सुनते रहते हैं आगे देखिए पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर तुलबा व तालिबात अब आप अपनी किताब खोल लीजिए सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ جو کہ ہمارے پاکستان کے بانی ہیں ان کی تصویر بنی ہوئی ہے اور اس کے ساتھ جو لکھا گیا ہے وہ تعلیم کے حوالے سے انہوں نے کیا فرمایا ہے دیکھیے تعلیم پاکستان کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے دنیا اتنی تیزی سے ترقی کر رہی ہے کہ تعلیمی میدان میں مطلوبہ پیش رفت کے بغیر ہم نہ صرف اقوام عالم سے پیچھے رہ جائیں گے بلکہ ہو سکتا ہے کہ ہمارا نام و نشان ہی صفحہ ہستی سے مٹ جائے आगे देखिए तुलबा व तालिबात यहाँ पर कौमी परचम बना हुआ है उसके साथ एक नक्शा बनाया गया है आगे लिखा है
اختیارو ارسال کنندہ۔ اختیار کا مطلب ہے کہ اس کتاب کو بنانے کا، چھاپنے کا اختیار کس کے پاس ہے، اور ارسال کا مطلب ہوتا ہے بھیجنا، کہ یہ کتاب کہاں کہاں بھیجی گئی۔ تعلیمی اصلاحات ٹیکسٹ بک ڈیولپمنٹ ونگ، محکمہ تعلیم اسکولز حکومت پنجاب۔ اشاعت کنندہ، اشاعت کا مطلب ہے کہ یہ کتاب کہاں سے چھپی ہے، کہاں سے شائع کی گئی ہے۔ پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ لاہور۔ اگلے صفحے پر آئیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اردو، جماعت چہارم، یکساں قومی نصاب 2020 کے مطابق، ایک قوم ایک نصاب، پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ لاہور۔ طلبہ و طالبات، اس صفحے پر ایسی تمام شخصیات کے نام لکھے گئے ہیں جنہوں نے اس کتاب کو لکھا، جنہوں نے اس کتاب کی پرنٹنگ میں اہم کردار ادا کیا، اور جس نے اس کتاب کو کمپوز کیا۔ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں، آگے لکھا ہے تجرباتی ایڈیشن، یعنی یہ ایک نئی کتاب ہے، پہلی دفعہ یہ کتاب چھاپی گئی ہے، اس میں تبدیلی ہو سکتی ہے۔ نیچے دیکھیے، تاریخ اشاعت اپریل 2021، یعنی یہ کتاب کب چھپی، ایڈیشن اول، طباعت اول، تعداد 10,500۔ اگلے صفحے پر آئیے۔ فہرست، طلبہ و طالبات، یہاں پر اس فہرست میں آپ کو بتایا گیا ہے کہ آپ اس کتاب میں کون کون سے اسباق پڑھیں گے، کتنے اسباق دیے گئے ہیں، اور کون کون سی نظم آپ نے پڑھنی ہے۔ سب سے پہلے لکھا ہے پہلی سہ ماہی، اس میں کل 6 اسباق دیے گئے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں دوسری سہ ماہی، اس میں 7 سے لے کر سبق نمبر 18 تک اسباق دیے گئے ہیں۔ اس کے بعد ہے تیسری سہ ماہی، اس میں سبق نمبر 19 سے لے کر سبق نمبر 23 تک کی تفصیل بتائی گئی ہے۔ طلبہ و طالبات، یہ تھا آپ کی اردو کی نئی کتاب کا تعارف، جو کہ عام طور پر نہیں بتایا جاتا، لیکن اب آپ کو اس کتاب کا تعارف کروا دیا گیا ہے۔ طلبہ و طالبات، آج ہم نے پہلے دن کے کام میں اپنی نئی کتاب میں سے سبق نمبر 1 پڑھنا ہے۔ سبق نمبر 1، سبق نمبر 1 ہے ہمارا حمد۔ کیا ہے حمد؟ حمد ایک نظم ہے، ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی جائے، اسے حمد کہتے ہیں۔ آج ہم نے پہلے دن کے کام میں نظم کا آغاز کرنا ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ حمد کسے کہتے ہیں۔ حمد ایسی نظم کو کہا جاتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے۔ آپ یہ تعریف لکھ سکتے ہیں کہ ہم کسے کہتے ہیں۔
तुलबा और तालिबात, सबसे पहले आप देखिए कि ये नज़्म किसने लिखी है। इस नज़्म को लिखने वाले शायर का नाम है इस्माइल मेरठी। शायर का नाम क्या नाम है? इस्माइल मेरठी। तुलबा व तालिबात, आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 2 खोल लीजिए। सफ़ा नंबर 2, सफ़ा नंबर 2 पर ये नज़्म मौजूद है। इससे पहले आपको कुछ हासिलाते ताल्लुम बताए गए हैं। नज़्म के आगाज़ से पहले आप सफ़ा नंबर 1 खोल लीजिए। सफ़ा नंबर 1 पर हम्द के हासिलाते ताल्लुम बताए गए हैं। हासिलात, हासिलात हासिल की जमा हैं। किसकी जमा है? हासिल की। और ताल्लुम का लफ्ज़ तालीम से निकला है, जिसका मतलब है सीखना या जानना। यानी इस नज़्म को पढ़ने के बाद आप किन चीज़ों को सीखने के या जानने के काबिल हो जाएंगे, आइए देखते हैं। नंबर 1, नज़्म को सुनकर ख़ास ख़ास निकात बयान कर सकें, यानी वो अहम पॉइंट्स आप लोग बता सकें जो इस नज़्म में आपको बयान किए गए हैं। नंबर 2, नज़्म का मफहूम समझते हुए लय और आहंग के साथ पढ़ सकें, यानी एक सुर के साथ आप लोग इस नज़्म को पढ़ सकें कि किस अंदाज में आपने ये नज़्म के जो आशार दिए गए हैं इनको किस अंदाज से पढ़ना है, नगमे की सूरत में किस अंदाज से आपने इसको पढ़ना है, यानी सुर के साथ पढ़ा जाए। नंबर 3, मुतरादिफ और मुतजाद के फ़र्क को समझकर इस्तेमाल कर सकें, यानी कुछ ऐसे अल्फाज इसमें लिखे गए हैं जिनका मुतजाद और मुतरादिफ आपको मालूम होना चाहिए। जैसे एक लफ्ज़ है दिन, इसका मुतजाद क्या होगा? रात। नंबर 4, इस्तेहसानी और तनकीदी गुफ्तगु सुनकर समझ सकें। इस्तेहसानी गुफ्तगु, इस्तेहसान ये लफ्ज़ निकला है किससे? इस्तेहसान से, जिसका मतलब होता है मजबूती। यानी इस नज़्म में कोई जो खूबसूरत अशार लिखे गए हैं उनको आप सुनकर समझ सकें। और तनकीदी गुफ्तगु से मुराद है कि जिसमें आप सही और गलत का फ़र्क बता सकें। नंबर 5, अशार को नसर में तब्दील करके लिख सकें, यानी इसमें जो अशार दिए गए हैं उनको आप
जुमलों में तब्दील करके लिख सकें। अगला पॉइंट देखिए, बच्चों के रसाइल और अखबारात में से अपनी पसंद की तहरीरें मुंतखब कर सकें। अब आगे हैं, सोचें और बताएं। नंबर एक, हम किसे कहते हैं? किसे कहते हैं? आपको अभी मैंने इस नज़्म के आगाज़ में बताया है कि हम्द से मुराद ऐसी नज़्म है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए, और हम्द में क्या क्या बातें बताई जाती हैं तो अभी आप जब ये नज़्म पढ़ेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा। अगला पॉइंट है, आपने पहले कोई हम्द पढ़ी है तो इसके बारे में बताएं। आगे देखिए, क्या आप जानते हैं अल्लाह ताला के बहुत से सिफाती नाम हैं जिनमें से चंद ये हैं। सबसे पहले लिखा है अल अलीमु। क्या है अल अलीमु? इसका मतलब है जानने वाला। अगला नाम है अल बसीरु। अल बसीरु का मतलब है देखने वाला। अगला है अल खबीरु। खबीरु कहते हैं खबर रखने वाले को, तो इसका मतलब है खबर रखने वाला। और चौथा नाम बताया गया है अल खालिकु, पैदा करने वाला। आपने अक्सर मुकामात पर ये लफ्ज़ पढ़ा होगा कि अल्लाह ताला ने कोई चीज़ तख्लीक फरमाई है, इसका मतलब है पैदा फरमाई है, तो उसी से ये लफ्ज़ निकला है अल खालिकु, पैदा करने वाला। तुलबा व तालिबात, ये थे आपके इस सबक के कुछ हासिलाते ताल्लुम, और कुछ ऐसी बातें आपको बताई गई हैं कि हो सकता है आप पहले ये जानते हों। अब आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 2 खोल लीजिए। सफ़ा नंबर 2 जी खोल लिया। पेंसिल अपने हाथ में रखिए ताकि मुश्किल अल्फाज के मानी साथ साथ लिख सकें। सबसे पहले यहाँ पर यानी सफ़ा नंबर 2 पर कुछ ऐसे अल्फाज बताए गए हैं जिनका दुरुस्त तलफ्फुज आपको मालूम होना चाहिए। देखिए, तलफ्फुज़ सीखें। पहला लफ्ज़ है खुशनुमाई। क्या लफ्ज़ है? खुशनुमाई। अगला लफ्ज़ है हिकमत। क्या लफ्ज़ है? हिकमत। अगला लफ्ज़ देखिए कॉम्प्लें। कॉम्प्लें, कॉम्प्लें कहते हैं ऐसी छोटी पत्तियां जो अभी नई नई लगी हों पौधों पर। ठीक है स्टूडेंट्स, अगला लफ्ज़ है शुक्र। उससे आगे है कवि। कवि का मतलब है ताकतवर। ये भी अल्लाह ताला के सिफाती नामों में से एक नाम है। अगला लफ्ज़ देखिए शजर। अगला लफ्ज़ है दल। नेक्स्ट नादिर। और आखिरी लफ्ज़ है कादिर। ये आपको तलफ़्फ़ुज़ बताया गया है कि आपने इनको किस तरह से पढ़ना है। अभी हम इस नज़्म को जब पढ़ेंगे तो आपको इन अल्फाज के मानी बताए जाएंगे। जी शुरू करते हैं नज़्म। जो चीज़ खुदा ने
है बनाई, इसमें जाहिर है खुश नुमाई। खुश नुमाई का मतलब होता है खूबसूरती। क्या मतलब है? खूबसूरती। अल्फाज मानी आप साथ साथ लिखते जाइए। खुश नुमाई, इसका मतलब है खूबसूरती। इस शेर में ये बताया गया है कि इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं वो सब की सब अल्लाह ताला की बनाई गई हैं, और उन तमाम चीज़ों से जो उन चीज़ों में खूबसूरती है वो उनकी वाज़े होती है कि इसको बनाने वाला कोई है, और वो कौन है? अल्लाह ताला। वो हर लिहाज से, यानी जो चीज़ अल्लाह ताला ने पैदा की है वो हर लिहाज से खूबसूरत है। इस चीज़ में किसी किस्म का कोई भी कमी, इस चीज़ में किसी किस्म की कोई कमी मौजूद नहीं है। अगला शेर देखिए। हर चीज़ की है अदा निराली, हर चीज़ की है अदा निराली, हिकमत से नहीं है कोई खाली। यानी अल्लाह ताला ने हर चीज़ को अनोखे अंदाज में पैदा किया है, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जिसमें अल्लाह ताला की मसलहत या दानाई मौजूद ना हो। निराली का मतलब है अनोखा या अनोखी। हिकमत अकल या दानाई। कोई भी इस दुनिया में ऐसी चीज़ मौजूद नहीं है जिसमें अल्लाह ताला की हिकमत मौजूद ना हो। हर चीज़ में कोई ना कोई मसलहत ज़रूर होती है। अगला शेर देखिए। तारों भरी रात क्या बनाई, दिन को बख्शी अजब सफाई। इसका मफहूम ये है कि रात के वक्त आसमान पर तारे मौजूद होते हैं और दिन के वक्त ऐसा शफाफ दिन होता है, यानी रोशनी ही रोशनी हर तरफ मौजूद होती है कि हर चीज़ साफ शफाफ नज़र आती है। यानी अल्लाह ताला ने दिन को रोशन बनाया है और रात को सितारों की मदद से पुर रौनक बनाया है। तुलबा तालिबात, हमारा पहले दिन का काम मुकम्मल हुआ। हम अपना दूसरे दिन का काम शुरू करेंगे। आप अपनी
किताब का सफ़ा नंबर 2 खोल लीजिए। सफ़ा नंबर 2 जी। तुलबा व तालिबात, गुज़िश्ता लेक्चर में हमने पहले 3 अशार पढ़े थे, आज हम चौथा शेर पढ़ेंगे। जाड़ा गर्मी बहार बरसात, हर रुत में नया समा नई बात। जाड़ा गर्मी बहार बरसात, हर रुत में नया समा नई बात। इस शेर में शायर हमें ये बता रहे हैं कि अल्लाह ताला ने हमें जो मौसम अता किए हैं, कितने हैं? 4 मौसम। मौसम बहार, मौसम खजां, मौसम सरमा, मौसम गर्मा। जाड़ा कहते हैं सर्दी को। तो हर मौसम में एक नया मंजर देखने को मिलता है। आप देखें, जब सर्दी आती है तो उस मौसम में नया अंदाज होता है इंसान का, गर्मी के मौसम में और तरीक़ाकार होता है। इसी तरह से जब बहार का मौसम आता है तो हर जगह फूल खिलते हैं। ठीक है, रुत का मतलब है मौसम। क्या मतलब है मौसम? अगला शेर देखिए। जाड़े से बदन है थरथराता, हर शख्स है दिन में धूप खाता। जाड़े से बदन है थरथराता, हर शख्स है दिन में धूप खाता। जाड़ा यानी सर्दी के मौसम में, जब सर्दी का मौसम आता है तो हर शख्स को बहुत ज़्यादा सर्दी महसूस होती है। यहाँ तक कि कुछ इंसान ऐसे भी होते हैं कि वो कांपना शुरू कर देते हैं। थरथराना का मतलब है कांपना, थरथराना। इसका मतलब है कांपना। सर्दी के मौसम में बाज़ इंसान कांपते हैं, उनको इतनी सर्दी महसूस होती है कि उनको बहुत ज़्यादा ठंड लगती है, और वो हर शख्स की ये कोशिश होती है कि वो धूप में बैठे। आप देखिए, जब सर्दी के मौसम में बारिश होती है, अगर धूप ना निकले तो इंसान को बहुत ज़्यादा सर्दी महसूस होती है। इसलिए जब धूप निकलती है तो इंसान खुशी महसूस करता है और वो धूप में जाकर बैठता है। अगला शेर देखिए। फूटे नई कोंपलें शजर में, एक जोश भरा हुआ है सुर में। जी, कोंपलें कहते हैं ऐसी छोटी पत्तियां जो दरख्त पर या किसी पौधे पर ताज़ा निकली हों, अभी अभी पैदा हुई हों। छोटी छोटी पत्तियां, अक्सर आप लोगों ने ये बात देखी होगी कि बाज़ औक़ात ऐसी खूबसूरत पत्तियां निकलती हैं कि जिनकी खूबसूरती बहुत दिल को अच्छी लगती है। इन्हें कहा जाता है, कोंपले का मतलब है छोटी छोटी पत्तियां। क्या मतलब है छोटी छोटी पत्तियां?
छोटी छोटी पत्तियां। जो ताज़ा यानी नई नई निकली हो, जो ताज़ा फूटी हो। शजर कहते हैं दरख्त को। क्या मतलब है शजर का? दरख्त आगे देखिए। गर्मी ने जमीन को तपाया, भाने लगा हर किसी को साया। यानी जब आप देखते हैं कि गर्मी का मौसम होता है तो कितनी आप लोग गर्मी महसूस करते हैं, हर तरफ धूप होती है, हर शख्स ये चाहता है कि उसे ठंडक मिले, साए की तलाश में होता है। तो उस वक्त इंसान दरख्तों के नीचे जब पनाह लेता है, क़याम करता है, तो उसे ठंडक महसूस होती है। हर शख्स का यही दिल चाहता है कि उसको सायादार जगह मिल जाए। बरसात में दल हैं बादलों के, ठंडी ठंडी हवा के झोंके। दल क्या लफ्ज़ है? दल, इसका मतलब है बादलों का गिरोह। बादलों का गिरोह यानी जब बहुत ज्यादा बादल आए होते हैं तो उसे कहा जाता है दल। बरसात में आपने अक्सर ये देखा है कि आसमान पर जब मौसम खुशगवार होता है तो आसमान पर बहुत ज़्यादा बादल आ जाते हैं और बिलाखिर वो बादल बरसता है यानी बारिश होती है और उस वक्त मौसम बहुत खूबसूरत हो जाता है। दल का मतलब है बादलों का गिरोह। ठंडी ठंडी हवा के झोंके, जब बारिश होती है, आसमानों पर बादल आए होते हैं तो उसके बाद क्या होता है? बारिश होती है और जब बादल होते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा हर तरफ से ठंडी ठंडी हवा के झोंके महसूस होते हैं। पैदा किए ऊंट बैल घोड़े, हर शय के बना दिए हैं जोड़े। यानी इस शेर में शायर ने ये बयान किया है कि हर चीज़ अल्लाह ताला ने पैदा की है। क्या? ऊंट बैल घोड़े जितने भी जानवर हैं ये सब किसने पैदा किए हैं? अल्लाह ताला ने। और हर चीज़ के अल्लाह ताला ने जोड़े बनाए हैं। कुदरत की बहार देखने को,
रोशन आँखें बनाईं दो दो, यानी अल्लाह ताला की जो कुदरत की निशानी है वो इस बात को देखकर भी इंसान अंदाज़ा लगा सकता है कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को दो आँखें दी हैं और ये अल्लाह ताला की इंसान के लिए बहुत बड़ी नेमत है कि इंसान इन आँखों से इस दुनिया में तमाम चीज़ों को देख सकता है, इस कायनात में मौजूद तमाम चीज़ों की खूबसूरती को देख सकता है। दो होंठ दिए के मुँह से बोलें, शुक्र उसका करें ज़बान खोलें। इस शेर में अल्लाह ताला की एक ख़ास नेमत के बारे बताया गया है कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को दो होंठ दिए हैं ताकि वो मुंह से बोल सके और अपने रब ताला का शुक्र अदा कर सके। हर शख्स को अल्लाह ताला ने ज़बान भी दी है और बोलने के लिए होंठ भी दिए हैं ताकि इंसान अल्लाह ताला की दी गई नेमतों का शुक्र अदा कर सके। हर शय इसने बनाई नादिर, बेशक है खुदा कवियो कादिर। हर शय इसने बनाई नादिर, यानी अल्लाह ताला ने हर चीज़ को उम्दा तरीके से पैदा किया है। हर चीज़, जो भी चीज़ इस कायनात में बनाई गई है, उस चीज़ में अल्लाह ताला की कारीगरी नुमाया होती है, जाहिर होती है और इस बात में कोई शक नहीं है कि अल्लाह ताला की ज़ात ही सबसे ज़्यादा ताकतवर है और अल्लाह ही हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। नादिर का मतलब है उम्दा। क्या मतलब है? उम्दा। और इसके अलावा कवि, कवि का मतलब है ताकतवर। ये अल्लाह ताला का सिफाती नाम है कवि, इसका मतलब है ताकतवर। एक और सिफाती नाम इस नज़्म में इस्तेमाल किया गया है, वो है कादिर। क्या है? कादिर। कादिर कहते हैं कुदरत रखने वाले को। कुदरत रखने वाला। कवि ताकतवर, कादिर कुदरत रखने वाला। इस शेर में ये बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला ने इस कायनात में मौजूद हर चीज़ को उम्दा तरीके से बनाया है। हर चीज़ से अल्लाह ताला की कुदरत की निशानदेही वाज़ह होती है कि किस तरह से तमाम चीज़ों को अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया है, तख्लीक फरमाया है और अल्लाह ताला की कारीगरी इन चीज़ों के बनाने से मालूम होती है कि कितनी उम्दगी से इसको, यानी किसी चीज़ को अल्लाह ताला ने बनाया है। और अल्लाह ताला ही हर चीज़ पर कादिर है, कुदरत रखने वाला है और उसी की ज़ात सबसे ज़्यादा कवि है, यानी ताकतवर है।
तुलबा व तालिबात, इस नज़्म की पढ़ाई मुकम्मल हुई। यहाँ एक पिंक कलर का ब्लॉक दिया गया है जिसमें लिखा है ठहरें और बताएं। नंबर एक, हर रुत में नया समा से क्या मुराद है। रुत का मतलब आपको मैंने बताया है कि रुत का मतलब है मौसम, कि हर मौसम में एक नया मंजर देखने को मिलता है। नंबर दो, किस मौसम में बदन थरथराता है। थरथराना का मतलब आपको लिखवाया गया है कांपना। आप लिखेंगे इसका जवाब, जाड़े के मौसम में बदन थरथराता है। ये नज़्म आपकी मुकम्मल हुई। अब आपको इस नज़्म का खुलासा लिखवाया जाएगा। लिखिए। खुलासा और मरकजी ख्याल। पहले आप लिखेंगे मरकजी ख्याल। अपनी कॉपीज निकाल लीजिए। मरकजी ख्याल आपने इसका लिखना है। इस नज़्म में हम्द में ये बताया गया है कि हर चीज को अल्लाह ताला ने पैदा किया है। अल्लाह ताला ने पैदा किया है और इसकी बनाई हुई हर चीज बहुत उम्दा है। तुलबा व तालिबात, ये है इस नज़्म का मरकजी ख्याल। लिख लीजिए।
इस नज्म हम्द में ये बताया गया है कि हर चीज़ को अल्लाह ताला ने पैदा किया है और इसकी बनाई हुई हर चीज़ बहुत उम्दा है। मरकज़ी ख्याल लिखने के बाद आप इस नज़्म का खुलासा लिखेंगे। जी लिखिए, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में जो कुछ भी पैदा किया है वो बहुत खूबसूरत खूबसूरत और खुशनुमा है, इसने दिन को रोशन और रात को पुर रौनक बनाया है। हर चीज को नायाब और इसने हर चीज को उम्दा तरीके से पैदा किया है
बेशक अल्लाह ताला ही हर चीज पर बेशक अल्लाह ताला ही हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। कुदरत रखने वाला है। तुलबा तालिबात, ये है आपका इस नज़्म का खुलासा, लिख लीजिए। आपका दूसरे दिन का काम मुकम्मल हुआ। इंशाल्लाह अब हम अगले लेक्चर में मुलाकात करेंगे।